चारों तरफ सिर्फ पानी ही पानी है। आज हम जिन गांवों के अंदर गए हैं, पूरे ऐसा लग रहा है कि समंदर के बीच में घर बनाया हुआ है उन लोगों ने। परिवारों के हौसले बुलंद हैं। पानी के नीचे चाहे उनकी फसलें दब गई हैं, लेकिन हौसले नहीं दबे हैं। ये है हमारा पंजाब। आज जिन परिवारों में गए, बहुत सारे ऐसे परिवार जिनके अंदर कुछ बच्चे बीमार हैं, उनका इलाज होना ज़रूरी है। कुछ बुजुर्ग हैं जिनका इलाज होना ज़रूरी है। कुछ घर हैं जो टूटे हुए हैं, उनकी मरम्मत ज़रूरी है। सो ये जो मुश्किलें ये बहुत जल्दी ख़त्म नहीं होने वाली। तो मैं बार बार यही बोलता हूँ कि जब ये पानी के जो लेवल्स हैं डाउन हो जाएंगे, उस समय एक्चुअल जो नीड है वो शुरू होगी। तो जो लोग भी मदद कर रहे हैं, बहुत कमाल का काम कर रहे हैं, बस उनसे यही गुजारिश करूँगा कि डटे रहना। जब तक वो घर वापस ना बन जाएं, जब तक उनकी जो फर्नीचर टूटे थे वो वापस ना बन जाएं, जब तक उनके इलाज ना हो जाए, और मिलकर हम ये जंग ज़रूर जीतेंगे। और इस जो फ्लड की जो त्रासदी मची है हमारे पंजाब में, इस पर मिलकर हम लोग जीत हासिल करेंगे।